हाय गाइस, मैं हूँ मेघा और स्वागत है आपका पर्की मेग्स हिंदी में। एंड दिस इज डे 3 ऑफ द फेस्टिव अनबॉक्सिंग सीरीज। यस, हमारे चैनल पे चल रहा है बैक टू बैक पूरे वीक फेस्टिव आउटफिट्स का अनबॉक्सिंग। तो आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक अफोर्डेबल लहंगा अनबॉक्सिंग फ्रॉम फ्लिपकार्ट। यस, तो कुछ टाइम पहले ही मैंने अमेजोन से एक लहंगा अनबॉक्स किया था। आई थिंक वो अंडर 500 था या अंडर 1000 था, बट वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आया था। एंड आप लोगों में से बहुत लोगों ने कमेंट सेक्शन में बोला था कि मेघा ट्राई लहंगा अनबॉक्सिंग फ्रॉम फ्लिपकार्ट, क्योंकि आप लोगों में से बहुत लोगों ने परचेज़ किए थे वहाँ से और आपने कहा कि वहाँ बेटर ऑप्शंस हैं। तो मैंने चूज़ किया एक लहंगा फ्रॉम फ्लिपकार्ट एंड लेट्स अनबॉक्स की कैसा निकलता है वो लहंगा। अंडर 1000 रुपीज़ अगेन मैंने एक अफोर्डेबल लहंगा चूज़ किया एंड इट इज़ मोर ऑफ अ फेस्टिव लहंगा। तो इससे पहले कि वीडियो की तरफ बढ़े, क्विकली मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। डेली जैसे ही मैं वीडियो शूट कर रही हूँ उसकी क्विक अपडेट्स मैं स्टोरीज़ में डालती हूँ एंड सारे लुक्स की फैशन फोटोज़ आप इंस्टाग्राम पे देख सकते हैं। तो मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है पर्की मेग्स। ऑल्सो मैं टिकटॉक पे आ गई हूँ जहाँ मैं कुछ फन वीडियोज़ डाल रही हूँ। तो मेरा टिकटॉक ID है perkymegs_मेघा। एंड चलिए अब बिना किसी देरी के जल्दी से शुरू करते हैं आज का फेस्टिव अनबॉक्सिंग, लहंगा अनबॉक्सिंग फ्रॉम फ्लिपकार्ट। जस्ट डिक्लेयरिंग दिस इज़ नॉट अ स्पॉन्सर्ड वीडियो, मैंने खुद ऑर्डर किया है। एंड सबसे पहले मैं इसकी इन्फो दे देती हूँ। ये जो लहंगा है फ्लिपकार्ट से, दिस इज़ फ्रॉम दिस ब्रांड कॉल श्री क्रिएशन, कोई ब्रांड है। बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं ऑन फ्लिपकार्ट एंड मैंने सॉर्ट बाय प्राइस से चूज़ किया ये लहंगा। इसका जो प्राइस है दैट इज़ 999 रुपीज़ एंड इसकी डिलीवरी मुझे 5 डेज़ में या 4 डेज़ में ही हो गई। एंड ऑल्सो इसको मैंने इसलिए चूज़ किया है बिकॉज फ्लिपकार्ट में रिव्यूज़ अवेलेबल हैं। तो रिव्यू सेक्शन में कुछ लोगों ने फ़ोटोज़ डाली हुई थी, तो मुझे लग रहा था कि ये लहंगा अच्छा हो सकता है अंडर 1000 रुपीज़। तो मुझे ये अच्छा ऑप्शन लगा कि फ्लिपकार्ट में काफ़ी लहंगों के ना लोगों ने रिव्यू डाले हुए हैं और फोटोज़ डाली हुई है, तो उससे काफ़ी हेल्पफुल हो जाता है, एक आइडिया लग जाता है कि एक्चुअली में प्रोडक्ट कैसा दिखता है। तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ आपको कि कैसा दिखता है ये लहंगा। इस तरह के पैकेट में आया है सिंपल एंड इस तरह से दिखता है ये पैकेजिंग। इसकी सिंपल पैकेट वाली पैकेजिंग है। नाउ ये जो है लहंगा है, इट इज़ अ ब्यूटीफुल ब्लू लहंगा। इस तरह का ब्लू एंड पिंक के कॉम्बिनेशन में है एंड इसके नीचे इस तरह का ब्यूटीफुल बॉर्डर है। तो ये आई थिंक बनारसी लुक वाला लहंगा है जो कुछ टाइम पहले एंड अभी भी काफ़ी चल रहा है बनारसी लहंगा। इसका जो फैब्रिक है ये मुझे आर्टिफिशियल सिल्क लग रहा है, बट इसका जो लाइनिंग है अंदर और ये जो कपड़ा है ये इसको थोड़ा सा स्टिफ मटेरियल में है। ये मतलब जो आपका फॉल बनता है वो स्टिफ बनेगा क्योंकि ये हल्का वाला कपड़ा नहीं है। इसमें आई थिंक कुछ डबल या कपड़ा ही काफ़ी मोटा है अंदर से एंड इसमें एक लाइनिंग दी हुई है, इस तरह की लाइनिंग दी हुई है एंड दिस इज़ इन कॉटन। और इसमें जो है प्लीट्स बनी हुई है, सेल्फ प्लीट्स बनी हुई है। तो मुझे पसंद आया है लहंगा, पहन के देखेंगे कि कैसा होता है। बट फर्स्ट लुक में आई थिंक दिस लुक्स रियली ब्यूटीफुल। बहुत रिच फैब्रिक नहीं है, बट 999 रुपीज़ में बहुत एक्सपेक्ट भी नहीं करती कि बहुत रिच फैब्रिक हो। दिस इज़ आर्टिफिशियल सिल्क बट द लुक इज़ रियली नाइस। इसके साथ आया है ये ब्लाउज़ का फैब्रिक एंड मैं खुश हूँ कि ये जो फैब्रिक है इसका कलर इससे मैच करता है। आपने देखा था कि लास्ट रफल साड़ी में पिंक वाली जो मैंने कल डाला था वीडियो, उसमें ब्लाउज पीस मैच नहीं कर रहा था, बट इसमें दोनों अच्छे से मैच करते हैं एंड इसमें इस तरह के गोल्डन डॉट हैं। देन इसकी जो चुन्नी है, दुपट्टा है, ये आर्टिफिशियल बनारसी दुपट्टा है। इस पर थोड़ा सा मुझे ये बात लगा कि इसकी जो विथ है वो कम लगी मुझे। विथ एक्चुअली ज़्यादा होती है तो बहुत सुंदर लुक आता है लहंगे में, तो इसकी मुझे विथ थोड़ी सी कम लगी, ये मुझे एक नेगेटिव पॉइंट लगा। बट इसका जो प्रिंट है वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। बट एक चीज़ और जो मुझे लगी वो है, लेट मी शो यू, कि ये जो लहंगे का कलर है नीचे, दिस इज़ मोर ऑफ अ पिंकिश रेड कलर और ये जो है कैमरे में ये पिंक लग रहा है, बट दिस इज़ अ पर्पलिश लहंगा। मैं आपको ट्राई ऑन में दिखाऊंगी। दिस इज़ लिटिल पर्पलिश पिंक कलर, तो दोनों का कलर मैच नहीं होता है, बट ओवरऑल पहनने में जो है इतना पता नहीं चलता है कलर्स का, मतलब अनलेस कि बहुत ज़्यादा फ़र्क हो तो ओवरऑल चल जाएगा। बट फिर भी मेरा काम था आपको बताना कि इसका एक नेगेटिव पॉइंट ये भी है। तो 2 नेगेटिव पॉइंट्स लगे, एक तो इसकी विथ कम है, दूसरा कलर जो पिंक कलर है वो बॉटम से एग्जैक्ट मैच नहीं करता है। तो गाइस फर्स्ट लुक में मुझे लहंगा काफ़ी अच्छा लग रहा है एंड लेट्स सी अब ट्राई ऑन हॉल में कि एक्चुअली ये कैसा लगता है।
सो गर्ल्स, ऐसा दिखता है ये लहंगा मुझ पे एंड आई थिंक इट्स लुकिंग रियली ब्यूटीफुल। ये जो स्कर्ट है इसका जो मटेरियल है वो स्टिफ है, इसलिए आप देखेंगे कि नीचे से शेप अच्छे से आ रही है। घेर बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन शेप काफ़ी अच्छी आ रही है। वो वैसी वाली शेप नहीं है जो नीचे से अजीब सी होती है और कुछ अच्छा नहीं लगता। इसका फॉल अच्छा आ रहा है विच आई एम एब्सोल्युटली लविंग। चुन्नी पे इस तरह का प्रिंट है जो कि आर्टिफिशियल बनारसी सिल्क मटेरियल का है। विथ इसकी डेफिनेटली कम है चुन्नी की, लेकिन ये बुरी नहीं लग रही है। ओवरऑल लुक काफ़ी अच्छा आ रहा है एंड आई थिंक 999 में ये बहुत ही ब्यूटीफुल ऑप्शन है। इसको अच्छी सी ज्वेलरी के साथ आप पेयर कीजिए एंड यू आर रेडी फॉर द वेडिंग एंड फेस्टिव सीजन। सो मुझे तो ये लहंगा प्राइस वाइज एंड लुक वाइज काफ़ी पसंद आया। So guys, ये था try on haul part and I think this लहंगा is really nice. I think 999 रुपीज़ में it's total पैसा वसूल। जो लहंगा है वो पूरा स्टिच्ड है, आपको उसको सिलवाने की ज़रूरत नहीं है। कई में लहंगे जो है वो कटा हुआ पीस आता है, उसको सिलवाना पड़ेगा, बट इसमें जो है आया है आप उसको इजीली पहन सकते हैं, पूरा बना हुआ है। ब्लाउज आपको सिलवाना पड़ेगा, चुन्नी है। तो मैंने ट्राई ऑन हॉल में पहना है अपना कोल्ड शोल्डर ब्लू वेलवेट ब्लाउज, जो कि मुझे स्कर्ट्स के साथ लहंगों के साथ पहनना बहुत पसंद है। तो वो मैंने पहना है क्योंकि जनरली मैं जो साड़ियों के साथ ब्लाउज आते हैं वो नहीं पहनती हूँ, क्योंकि एक इंडो वेस्टर्न मॉडर्न लुक देने के लिए एक अलग से क्रॉप टॉप पहन लो तो वो मेरा फेवरेट है, आप भी ट्राई कर सकते हैं। ओवरऑल आई रियली लव दिस लहंगा। इसका फॉल जो है अच्छा है, इसका फॉल बहुत ज़्यादा घेरे वाला नहीं है, बट ये वैसा भी नहीं है जो लास्ट लहंगे में अमेजोन में हुआ था कि वो नीचे से कुछ शेप ही नहीं आ रही थी। इसका कपड़ा स्टिफ है, इसकी वजह से नीचे एक ऐसा शेप आता है जो कि आप नोटिस करेंगे। मेरी जो इंडिया ब्रांड की जो मैंने स्कर्ट्स ली हैं दे आर अराउंड 1800 2000 या 1500 से 2000 के बीच की थी, वो भी सेल टाइम में। उसका वाला लुक आ रहा है स्टिफ, तो आई थिंक 999 में आई थिंक बहुत ही अच्छी डील थी ये। सो आई रियली लव ओवरऑल दिस लहंगा। आई थिंक ये फेस्टिव सीजन के लिए, मैरिज के लिए, वेडिंग के लिए, किसी क्लोज फ्रेंड की शादी हो इसमें जाने के लिए, अपने घर की कोई फंक्शन के लिए, आई थिंक दिस इज़ अ नाइस लहंगा। इसको अच्छे से आप पेयर कीजिए अच्छे से ज्वेलरी के साथ एंड यू आर रेडी टू गो। ऑल्सो ब्लू एंड पिंक कलर जो है कॉम्बिनेशन इज़ माई फेवरेट एंड इट लुक्स रियली ब्यूटीफुल ऑन आर इंडियन स्किन टोन, तो इसलिए भी मुझे लहंगा काफ़ी पसंद आया। सो ओवरऑल मैं देती हूँ इस लहंगा को परफेक्टली थम्स अप एंड आई एम रियली हैप्पी कि दिस इज़ डे 3 ऑफ अनबॉक्सिंग फेस्टिव सीरीज़ एंड मेरे तीनों कपड़े बहुत अच्छे निकले। जनरली थोड़ा सा ऑनलाइन में पोपट हो जाता है अनबॉक्सिंग में, बट ये तीनों जो दिन है तीनों आउटफिट्स बहुत अच्छे निकले, तो आई एम रियली हैप्पी। सो लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो आपको ये लहंगा कैसा लगा। मैं इस पूरी सीरीज़ में जो भी मैंने लेंगे फ्लिपकार्ट, अमेजोन या जहाँ से भी लिए हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो यू कैन चेक इट आउट अगर वो आउट ऑफ स्टॉक नहीं हुआ हो, कि फेस्टिव सीजन है तो आउटफिट्स बहुत जल्दी आउट ऑफ स्टॉक हो रहे हैं। एंड बट आई थिंक दिस इज़ रियली नाइस। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कैसा लगा ये लहंगा एंड आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है, तो लेट मी नो। थोड़ा सा प्रोत्साहन मिलता है। बैक टू बैक वीडियोस प्लान किए आप लोगों के लिए एंड आई होप आपको अच्छे लग रहे हैं। मेहनत बहुत की है मैंने, तो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ थम्स अप दे दीजिए गाइस। इतनी मेहनत मैंने की है तो एक थम्स अप आप भी दे दीजिए अगर अच्छा लगे एंड सब्सक्राइब कीजिए पोकी मेक्स हिंदी को ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। इन सब लहंगों की फ़ोटोज़ जो ओवरऑल मैं आपको ट्राई ऑन हॉल पार्ट दिखा रही हूँ उसकी फ़ोटोज़ मैं इंस्टाग्राम पे डालूंगी, यू नो थोड़ा स्टाइल वाइल मारते हुए तो आप वहाँ मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है पोकी मेक्स। ऑल्सो टिकटॉक पे कुछ मज़ेदार वीडियोस डालने का प्लान है, कुछ डाल चुकी हूँ, कुछ और डालूंगी। कुछ मज़ा आ रहा है वहाँ काफ़ी एक्टिंग वैक्टिंग वाले वीडियोस डालने में, तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं टिकटॉक पे। मेरा टिकटॉक आईडी है pokimex_मेघा। सो मिलती हूँ आपसे अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में कल। फील ब्यूटीफुल, बी स्टाइलिश, बाय बाय।